सब्सक्राइब करें सुपर बाइक मोइन चैनल को और बेल आइकन को दबाएं नोटिफिकेशन के लिए। जा फंस गया बेचारा। और उसका क्लच का तार टूट गया। क्लच का तार टूट गया। में तो ला ही सकता है। अस्सलाम वालेकुम भाई। অনেক দিন পরে খালি কথাই হয়। हेलो फ्रेंड्स, व्हाट्सएप। आप देख रहे हैं मेरा चैनल सुपर बाइकर मोइन और आज संडे राइड के लिए निकले हैं। सो आज जा रहे हैं हम लोग आज़ादीन धावा। सोचे एक छोटा ब्लॉग बना ले। मूड तो नहीं था ब्लॉग बनाने का, वेदर अच्छा देखा इसीलिए बनाना चालू कर दिए।
सो फ्रेंड्स, राइड तो हुआ, खाना पीना भी हुआ। आज वीडियो उठाने का मूड में नहीं थे, सो एक छोटा सा ब्लॉग बनता है आप लोगों के लिए। देखिएगा, एंजॉय करिएगा। सो फिर नेक्स्ट वीडियो में देखा हो आप लोगों से। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट्स ज़रूर। ओके, बाय बाय, खुदा हाफिज़।